नमस्कार। राजकुमार सिंह, कवि अभिनेता, साहित्यकारों से परिचय की अगली कड़ी में मैं आज आपको सारिका भूषण जी की, जो कवित्री हैं, साहित्यकार हैं, लघु कथाकार हैं, उनकी रचनाओं को लेकर प्रस्तुत हूँ। तो सुने। हंसी या बेबसी, अकेलापन बेहतर है, आत्मा पर चोट करती अपनों की भीड़ में खामोशी बेहतर है। दिल को दुखाने वाली बातचीत में एक टीस उठती है। रिश्तों के बदलते रंग को देखकर क्या सचमुच आज गिरगिट हंस रहे हैं इंसानों को देखकर। घरेलू औरतें बहुत सारी चिंताएं करती हैं। वह कभी चौखट से बाहर निकलती भी हैं तो खुद को चौखट के भीतर छोड़कर। घरेलू औरतों की आत्माएं घर के अंदर ही दबी रहती हैं। बाहर तो सिर्फ उनका शरीर निकलता है और निकलती है बस चिंताएं। रसोई घर के चूल्हे और दूध के पतीलों से लेकर दरवाजे पर लगे ताला चाबी तक की घरेलू औरतें कभी नहीं बदल पाती हैं कैलेंडर के साथ खुद को, क्योंकि उनके कैलेंडर में सिर्फ तारीखें बदलती हैं। कभी नहीं बदलता है उनका घर और उनका घरेलूपन। मेरा लेखन, मैं नहीं लिखती हूँ औरतों को, मेरा औरतपन लिखता है मुझे। और न ही भरती हूँ डायरियाँ, पर मेरी डायरियाँ भर देती हैं मेरा खालीपन। अगली कविता है उलझन। रिश्तों का कैसा है यह ताना बाना, समझने की हर कोशिश बस उलझाती ही चली जाती। प्रवृत्ति, आंखें बंद करती हूँ, नहीं दिखते उड़ते पंछी, बहती नदियाँ, बहती हवाएं और ठंडी छां। आँखों के सामने नाचते हैं वे लोग जिनसे भागना चाहती हूँ। पाती हूँ खुद को उस जगह पर जहाँ कभी लौटना नहीं चाहती। समझ नहीं पाती यह भय है या मनुष्य के भागने की प्रवृत्ति। अगली कविता की ओर ले चलता हूँ। तुम उदास मत होना माँ, तुम उदास मत होना माँ, ये शीर्षक है। गिर जाते हैं पत्ते शाख से, फलदार वृक्ष भी हो जाते हैं ठूंठ। फिर क्यों समझाती हो माँ, फिर क्यों समझाती हो माँ कि ज़िंदगी गई है तुमसे रूठ। तुम्हारी ही फुनगियों पर उगेंगे पत्ते, हरियाली मुस्कुराएगी, फिर बूढ़ी हड्डियाँ तुम्हारी नए जोश से खिलखिलाएंगे। लौट आएगा बालपन तुम्हारे बच्चों के बच्चों से। कुछ नहीं होगा अगर उनके लिए सब्जियां और हलवे तुम खुद न बना पाओगी, इसलिए तुम उदास हो ना माँ। वक्त कभी एक सा नहीं होता, तुमने कभी कहा था। लड़खड़ाते कदमों को कभी तुमने ही संभाला था। फिर क्या हो गया अगर आज की रफ्तार से तुम्हारे पाँव नहीं चल पाते। दर्द घुटनों के तुम्हारी माथों की झुर्रियों को सिकोड़ देते हैं। इसलिए तुम उदास मत होना माँ, तुम पापा की हिम्मत, पूरे घर की जान हो। तेरे आंचल की छाँव में जी रहे हम सब, अपनी पहचान तुझसे ही तो है। पूरे हो रहे जीने के अरमान। क्या हो गया अगर तुम कभी किसी को पहचान नहीं पाती, इसलिए तुम उदास मत होना माँ। बड़ा ढीठ है यह चाँद, कभी मुनिया की कटोरी में, कभी छमिया की बटलोही में, कभी नाहर पर, कभी गागर पर, कभी मुंडेर पर, कभी बटेर पर। चांदनी को संग ले बैठ जाता है चाँद। उफ, बड़ा ढीठ है यह चाँद। कभी हवेली से सटकर, कभी झोपड़ी की छत पर, कभी बैलों के हल पर, कभी कमंडल के जल पर जाकर बैठ जाता है चाँद। उफ, बड़ा ढीठ है यह चाँद। न देखता अमीरी गरीबी, न होता लाल गुलाबी, न रूठता बेचारों से, न भागता आवारों से, न छिपता माँ के आंचल में, न छिपता जीवन के सांकल से। उफ, बड़ा ढीठ है यह चाँद। न सुनता किसी की, न रुकता किसी से, अपनी ही धुन है, अपनी है लगन, दुनिया से बेखबर चांदनी के साथ वह रहता मगन। उफ, बड़ा ढीठ है यह चाँद।